एसी के रिमोट में 5 ऐसे रहस्यमय बटन जिसके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। पहला है आई फील बटन। इसको प्रेस करते ही एसी की सारी ठंडी हवा उस जगह जाती है जहां पर आप बैठे हो। दूसरा है इको बटन। यदि आप एसी को 7 से 8 घंटे के लिए चलाने वाले हो तो इस बटन को प्रेस कर देना, इससे आपकी बिजली की बचत होगी। तीसरा है टर्बो बटन। इसको प्रेस करते ही एसी फुल स्पीड में चलेगा, जिससे आपका रूम बहुत जल्दी ठंडा हो जाएगा, लेकिन इसमें इलेक्ट्रिसिटी का बिल बहुत आएगा। चौथा है स्लीप बटन। इसको प्रेस करते ही एसी 24 डिग्री के टेम्परेचर पर सेट हो जाता है, लेकिन जब हमें ठंड लगने लग जाती है तो एसी 1-1 डिग्री टेम्परेचर गर्म करने लगता है, जिससे हमारी नींद खराब ना हो। पांचवा है ड्राई बटन। जब मानसून के समय कमरे में उमस बढ़ जाती है तो इसे दबाने से उमस कम हो जाएगी। 90% लोगों को पावर बटन के अलावा कोई फीचर्स के बारे में पता नहीं है, इसलिए इस बात को सबसे शेयर करना।